कौशल यादव जी आपके लिए बहुत ही अच्छा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना है तो नाम लिखे कमेंट करें। तो चलिए सुनाते हैं। कौशल यादव जी आप कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं? आपका कॉल आया है, कोई आपसे बात करना चाहता है। अगर सुन पा रहे हैं तो ध्यान दें, कृपया जल्दी से फ़ोन उठाकर बात कर लें। कौशल यादव जी फ़ोन उठा लीजिए जल्दी से।